नमस्ते किसान भाइयों, खानदेश गोट फार्म ये अपने यूट्यूब चैनल पर सभी किसान भाइयों का स्वागत है। हमने पिछला जो एक वीडियो देखा था कि भाई कमर्शियल गोट फार्मिंग ये हम लोग तो वर्ड इस्तेमाल कर लेते हैं, इस तरह से सभी किसान भाई बात करते हैं, पर उस लेवल पे जाके या उस पैमाने पे सच में किसान काम कर रहे हैं या नहीं। तो सिंपली जो भी हमारा हर बाय प्रोडक्ट रहेगा बकरी का, उसको कमर्शियल लेवल पे जाके हम लोग अगर उसका मार्केट करते तो किसानों को ज़्यादा से ज़्यादा लाभ होगा। आप एक दो प्रोडक्ट के ऊपर काम करोगे और बाकी प्रोडक्ट को नज़रअंदाज कर दोगे तो ये ज़रा मुश्किल होगा। तो उस बेसिस पे हम लोग देख रहे हैं कि हम लोग क्या कर सकते हैं उस बारे में। और तो गोट टू फार्मिंग एंड फार्म टू गोट, बकरी से खेती की तरफ और खेती से बकरी की तरफ के इस पार्ट में हम लोग देखेंगे कि भाई बकरी का जो भी वेस्ट रहेगा या फार्म का जो भी वेस्ट रहेगा, जो वेस्ट हुआ चारा होगा या फिर अदर कुछ थिंग्स हो गए फार्म के अंदर के, उन सभी को हम लोग किस तरह से कमर्शियल लेवल पे लेके जा सकते हैं वो इस वीडियो के दौरान हम लोग देखेंगे। सिंपली जो भी हम लोग बनाएंगे खाद, तो उसको अगर हम लोग रॉ लेवल पे अगर सेल आउट करते हैं बकरी का जो वेस्ट है उसको, तो उसको ज़्यादा कीमत नहीं मिलती। तो हम लोग उसको क्या करेंगे, बकरी का जो वेस्ट है, जो खाद है, उसको केचुआ खाद में कन्वर्ट करेंगे, उससे केचुआ की खाद बनाएंगे और केचुआ खाद का मार्केट करेंगे। तो इसमें आपको 2 पैसा ज़्यादा मिलेगा और जो आपका वेस्ट था, जो कि एकदम जीरो बजट लेवल पे जा रहा था, उस वेस्ट को हम लोग यहाँ पर मतलब किस तरह से मैनेज मतलब उसको कमर्शियल लेवल पे जाके मार्केट करेंगे और ज़्यादा मुनाफा कैसे निकालेंगे वो देखेंगे। तो बकरी के वेस्ट से हम लोग कैसे बनाएंगे केचुआ खाद, ये हम इस लेवल पे या यहाँ पर देखेंगे। सबसे पहले तो अलग अलग तरीके का जो भी केचुआ खाद बनाने के लिए जो बेड्स रहते हैं आपको ज़रूरी बनाना है वो देखेंगे हम लोग। ये अभी पॉलीथीन बैग्स में मिलते हैं, ऐसे आपको इजीली आपके लोकल लेवल पे अवेलेबल हो जाएंगे। केचुआ खाद बनाने के जो बेड रहते हैं, इनको केचुआ खाद बनाने के बेड एक तो पॉलीथीन लेवल पे मिल जाएंगे आपको, या फिर आप इनको सीमेंट कंक्रीट से भी बना सकते हैं। एक सीमेंट कंक्रीट से आप लोग गड्ढे बना सकते हैं, या ज़मीन के ऊपर भी आप छोटे छोटे तालाब सरीका बना लीजिए, जिसका साइज़ रूटीनली एक तो 4 फीट इसकी मतलब चौड़ाई है और लंबाई इसकी 10 या 12 फीट होती है और ऊंचाई होगी इसकी 2 फीट, उस तरह से रहेगा। उसके बाद में सिंपली इसको आप जैसे ही मतलब रख लेते हो, तो इसको फिटिंग के लिए यहाँ पर लकड़ियों में पैक किया रहता है। यहाँ पर गाला है, यहाँ पर लकड़ी से जगह जगह पर इसको सपोर्ट दिया हुआ है, उससे कि ये बेड बन जाता है। जब भी ये बेड बन रख लेते हैं आप, तो उसको थोड़ा सा एक कोई भी एक साइड में उसको थोड़ा सा मतलब एक साइड ऊंचा होना चाहिए और एक साइड थोड़ी सी नीचे की तरफ हो, कि भाई इसके अंदर जो हम लोग पानी डालेंगे, ये पानी निकलने के लिए यहाँ पर एक जगह पे यहाँ नीचे में जाली रहती है और वहाँ से पाइप के थ्रू ये बाहर निकाला रहता है। एक गड्ढा बनाते हैं हम लोग और उस गड्ढे के अंदर कोई भी बर्तन रख के वो सब पानी कलेक्ट कर लेते हैं। शुरुआत में जो भी खाद, जहाँ पर ये जो वेस्ट पड़ा है नीचे अपने शेड के नीचे, वहाँ से उठा के इसके अंदर डालेंगे हम लोग, पूरा फुल भर लेंगे इसको। और इसको पूरा फिल करने के बाद में इसमें 2 दिनों तक पानी डालते रहेंगे और इसको गीला करते रहेंगे। क्यों? क्योंकि जो भी खाद रहेगी, जो भी वेस्ट पड़ा हुआ है, ये बहुत गर्म होता है, तो इसको हम लोग ठंडा करेंगे। सिंपली आप देखो कई बार भी जाके जहाँ पर खाद पड़ा है उसको अगर आप थोड़ा सा हाथों से बाजू करके अंदर अगर हाथ डालते हैं वहाँ पर, तो सिंपली वहाँ पर बहुत हीट रहती है, बहुत गर्म रहता है ये अंदर। अभी भी मैं फील कर रहा हूँ बहुत हीट है, और इतने गर्म या इतने टेम्परेचर पे अगर हम लोग केचुए को इसके अंदर डालते हैं तो केचुए यहाँ पे मर जाते हैं। तो इसको हम लोग भर लेंगे, पूरा फिल कर लेंगे इसको सिंपली, और इसको भरने के बाद इसके अंदर 2 दिनों तक पानी डालते रहेंगे। जो भी पानी आउटलेट से बाहर आएगा
उस पानी को हम लोग दोबारा इसी के अंदर डालते रहेंगे। 2 दिन के बाद ये अच्छे खासा ठंडा हो जाएगा। मोस्टली ऊपर का लेयर ही ठंडा होता है, 1-1.5 फीट का जो ऊपर वाला लेयर है वही ठंडा होता है, नीचे थोड़ी गर्मी रहती है। उसके बाद अपने को क्या करना है, तो इसके अंदर केचुए छोड़ देना है, जो आपको इस बेड के साथ मिल जाएंगे अगर आप किसी से ले रहे होंगे, या फिर कोई आसपास में अगर कोई भाई केचुआ खाद बना रहा है तो आपको वहाँ से वो खरीद के लाना है, तो वहाँ पर से आपको मिल जाएंगे ये। फिर किसी भी एक जगह पे थोड़ा गड्ढा कर लो आप 4-6 इंच का, और वहाँ पर केचुओं को छोड़ दो। तो जब एक जगह पे आप केचुए छोड़ देंगे तो ये 2-3 दिनों में पूरे बेड में फैल जाएंगे। आपको कहीं पर्टिकुलर जगह इनको अलग अलग जगह डालने की जरूरत नहीं है। सिर्फ आपको रूटीनली क्या करना है, तो ऊपर से इनको इसके ऊपर पानी डालते रहना है रूटीनली, क्योंकि मतलब जहाँ पर गीला रहेगा केचुआ वहीं पे रहेगा। अगर मिट्टी सूखी है तो केचुआ वहाँ पर नहीं रहता है, केचुआ वहाँ से अंदर नीचे चला जाता है, या फिर यहाँ से ज़मीन में तो नहीं जा सकता बेड के कारण, फिर केचुआ बिना पानी के मर जाता है। तो आपको रूटीनली यहाँ पर पानी डालते रहना है, और वो जो भी वेस्ट आएगा जिसको वर्मी वॉश बोलते हैं फिर बाद में जब केचुए के साथ में, तो इसको दोबारा वहाँ से उठा के ऊपर में डालते जाना है आपको। सबसे जरूरी बात क्या है, तो आपको ये जो बेड है ये छांव में लगाने हैं, एक तो किसी बड़े पेड़ के नीचे, या फिर आप कोई छोटा बड़ा शेड बना सकते हैं यहाँ पे, और उसी के अंदर इसके ऊपर डायरेक्ट धूप नहीं होनी चाहिए अपने को, बावजूद उसके छांव में रखो। और ऊपर से जब भी आप ये पूरा फिल कर लेते हैं और उसके अंदर केचुए छोड़ देते हैं, उसके बाद आप इसके ऊपर जो भी अपने बोरे रहते हैं वो डाल दीजिए, या इसके ऊपर किल्ले करके बोरा, क्योंकि भाई इसके अंदर से मॉइस्चर कम ना होए और एक कंटिन्यू गीला रहे। ऐसा अगर करते हैं आप तो मॉइस्चर रहता है अच्छे प्रॉपर, और मतलब केचुआ खाद बनने में आसानी होती है। अगर आप आज केचुआ डाल देते हैं इस बैग के अंदर, तो सिंपली 60 से 65 दिनों के बाद ये केचुआ खाद रेडी हो जाती है। जब आपकी केचुआ खाद रेडी हो जाएगी तो देखो जो भी वेस्ट रहता है, केचुआ क्या करता है, जो भी ये आपने डाला हुआ है इसके अंदर, इसको खाते जाएगा, कंटिन्यू खाते जाएगा, और वो उसमें से जो कुछ माइन्यूट क्वांटिटी में न्यूट्रिशन है वो खुद के लिए रख लेगा, और बाकी एज अ वेस्ट उसका खुद का वेस्ट करके बाहर छोड़ देगा। तो जैसी चाय पत्ती होती है अपनी, उस तरह से ऊपर में हर जगह पे चाय पत्ती सरी का उसका मतलब वेस्ट जमा हो जाएगा, और वो ही जो वेस्ट है वो है केचुआ खाद। इसको आप जमा करते जाइए और उसको निकाल लीजिए। छाननी से आपको छानना है उसको, और छानने के बाद में जो भी उसके अंदर लकड़ी बच जाती है, कोई पत्थर बच जाए उसको हटा लो, केचुए रहेंगे उनको हटा लो, दूसरे बेड में हमको उनको शिफ्ट कर दो, और बाकी ये जो रूटीन है चल रहा है आपका बेड का काम, इसको करते रहो। तो इस तरीके से अगर आप केचुआ खाद बनाते हैं, उसका कोई ब्रांडिंग करते हैं, उसका प्रॉपर मार्केट करते हैं, तो आपको अच्छा खासा लाभ होगा। ना कि आप सिर्फ जो भी वेस्ट पड़ा हुआ है आपके फार्म में, उस वेस्ट को सिंपली उसी लेवल पे आप सेल आउट करो या आप खुद के इस्तेमाल के लिए रखो। तो कमर्शियल लेवल पे अगर हम लोग बात करें गोट फार्मिंग की, तो इस तरह से आपके जितने भी प्रोडक्ट्स है, इन सभी प्रोडक्ट्स के लिए आपको काम करना होगा किसान भाइयों। केचुआ खाद आज जिस तरह से हम लोग जो भी केमिकल खाद को अभी ना बोल रहे सभी लोग, और जिस तरह से जैविक खादों की तरफ एग्रीकल्चर जो डिपार्टमेंट से या एग्रीकल्चर से रिलेटेड जो भी किसान और बाकी सब लोग हैं, वो जिस तरह से जैविक खादों को रेकमेंड कर रहे हैं, तो इसमें फ्यूचर अच्छा है। और जो चीज़ आपकी एक थोड़े दामों में सेल आउट होने वाली थी, उसको एक अच्छी खासी कीमत जब आप इसको कन्वर्ट करोगे तो आपको मिलने वाली है। तो सभी किसान भाइयों से हम लोग यही अनुरोध करते हैं कि भाई आप इस तरह से ही वर्कआउट करो, तो ही आप कह सकते हैं कि हम लोग कमर्शियल गोट फार्मिंग कर रहे हैं। नहीं तो फिर रूटीन गोट फार्मिंग में और आपके वर्क में कुछ ज़्यादा डिफरेंस तो है ही नहीं किसान भाई। तो सभी किसान भाई इस तरह से वर्क करें तो अच्छा है।
इसके साथ साथ कोई किसान भाई अगर कुछ अलग से और कुछ अच्छी बात कर रहा हूँगा अपने फार्म में, तो कमेंट में हमें उस तरह से बताइए जो कि हम लोग उसके ऊपर कोई वीडियो बना सकते हैं या उस बात को बाकी किसानों तक हम लोग पहुंचाने की कोशिश करेंगे। इसीलिए अपने फार्म में अगर कोई किसान भाई कुछ अलग से वर्कआउट कर रहा है कमर्शियल लेवल पे, तो कृपया हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। धन्यवाद किसान भाइयों।